मीशो एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जहाँ पे आपको ऑलमोस्ट सारी ही चीजें मिल जाती हैं। तो ऐसे ही ढूंढते ढूंढते मुझे कुछ डोरमेट्स मिल गए, तो मैं आपको एक एक करके दिखा देती हूँ। फर्स्ट वाली मैंने रेड कलर में मंगाई है, ये कॉटन मटेरियल में है और ये मुझे 300 के राउंड में मिली है। नेक्स्ट मैंने व्हाइट कलर में मंगाई है, ये मुझे सिर्फ 400 की मिली है। ये बिल्कुल भी स्लिप नहीं करता है। आप इसको इंडोर, आउटडोर, किचन, बाथरूम, बेडरूम कहीं पर भी रख सकते हो। नेक्स्ट मैंने बेज कलर में मंगाया है, ये मुझे 150 के राउंड में मिली है। तीनों की ही क्वालिटी बहुत ज्यादा अच्छी है। अगर इसमें से आपको किसी का भी लिंक चाहिए तो मैंने कमेंट सेक्शन में छोड़ दिया, आप वहां से जाके ले सकते हो।